الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة بزرگاری محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور دیگر حاضرین جمعہ تمام تعریفیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کے لیے لائق اور مناسب ہیں جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا ہم اور آپ کو بندگی کا طریقہ سکھلایا اور بندگی کے کمالات اور اونچے درجوں کو حاصل کرنے کے لیے کوشش کرتے رہنے محنت کرتے رہنے کا حکم دیا ترغیب دلائی اور ہم اور آپ کو ہماری اپنی بندگی اور ہماری اپنی عبادتوں سے بڑھ کر نوازنے کا وعدہ فرمایا ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کا سب سے اعلیٰ سب سے افضل سب سے بہتر نمونہ دنیا کے اندر پیش فرمایا جو اللہ کے رسول تھے اور اللہ تعالیٰ کے بندے تھے وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ رسالت میں بھی آپ سب سے اونچے درجے پر تھے بندگی میں بھی سب سے اونچے درجے پر اللہ تعالیٰ نے آپ کو فائز فرمایا تھا حاضرین جمعہ آپ حضرات اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ ایک مومن اور مسلمان کی زندگی میں عبادتوں کی بڑی اہمیت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو دین ہم اور آپ کو عطا فرمایا ہے اس دین میں ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ کا بندہ بنائے رکھنے والی جو تعلیمات ہیں ان میں سب سے اہم تعلیم عبادات سے متعلق تعلیم ہے اسلام نے ہم اور آپ کو عبادات بھی سکھلائی ہیں
معاملات کے آداب اور طریقے بھی سکھلائیں، اخلاقی تربیت بھی ہمارے اور آپ کی ہے۔ اس دنیا میں جیتے ہوئے جہنم سے دور ہونے اور جنت سے نزدیک کرنے والے ہر اس عمل کے بارے میں اسلام نے ہم اور آپ کو سکھلایا اور بتلایا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک مطلوب تھا۔ حاضرین گرامی، ہماری اور آپ کی زندگی میں اللہ کے فضل و کرم کے مطابق، اللہ تعالیٰ کی توفیق کے مطابق عبادتوں کا کچھ نہ کچھ حصہ ضرور ہے۔ اس لیے کہ مسلمان ہو اور عبادتوں سے اس کا تعلق نہ ہو، یہ ہو نہیں سکتا۔ سب سے بنیادی عبادت نماز ہے، لیکن نماز کے علاوہ بھی عبادتیں بہت ساری ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی سے متعلق تعلیمات بہت ساری ہیں۔ قرآن مجید کی تلاوت ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے روزے رکھنے والی بات ہو، ذکر و اذکار کا اہتمام ہو، تسبیحات کا اہتمام ہو، یا پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھلائی بتلائی گئی مختلف عبادتیں ہوں، ایک مسلمان کی زندگی میں عبادتوں کا ایک حصہ ہوتا ہے اور ہونا چاہیے۔ اس کے بغیر میرا اور آپ کا اسلام اسلام نہیں رہ جاتا، میرا اور آپ کا ایمان ایمان نہیں رہ جاتا، اور عبادتوں سے تعلق کے بغیر ہم اور آپ اپنی دنیا اچھی نہیں کر سکتے، اپنی آخرت کو نہیں سنوار سکتے۔ آپ یہ بات یاد رکھیں، ہماری اور آپ کی یہ جو روز مرہ کی زندگی ہے، اس پر بھی ہماری اپنی عبادتوں کا اثر ہوتا ہے، اور ہماری اور آپ کی آخرت میں کامیابی کا دار و مدار عبادتوں پر بھی ہے۔ آج ہماری اور آپ کی زندگی میں جتنے مسائل ہیں، ان مسائل اور خاص طور پہ فتنوں سے بچنے کی بات ہو، یا دنیا کی جو بہت ساری آزمائشیں آ رہی ہیں ان سے بچنے کی اگر بات ہو، تو ہم اور آپ کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے، جیسے پچھلے خطبات جمعہ میں میں نے یہ بات آپ کے سامنے رکھی کہ ہمارا ہماری عبادتوں سے تعلق کیسا ہے، اس پر ہماری گہری نظر ہونی چاہیے۔ اس لیے کہ ہماری عبادتیں سیدھے ہمارے اپنے حالات پر، ہمارے معاملات پر، ہمارے معمولات پر، ہماری اپنی زندگی کے جو مسائل ہیں ان پر سیدھے اثر انداز ہوتے ہیں۔ صحیح مسلم کی ایک روایت، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، العبادۃ فی الحرج کہجرۃ الی، فتنوں کے زمانے میں جب قتل ہو، خون خرابہ ہو، فتنوں کا بول بالا ہو، ایسے زمانے میں کوئی آدمی عبادتوں کی طرف توجہ دیتا ہے تو فتنوں کے زمانے میں عبادت کرنا میری طرف ہجرت کر کے آنے کے برابر ہے، میرے پاس ہجرت کر کے آنے جیسا ہے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ کیا مطلب ہے اس جملے کا، اس حدیث کا؟ اہل علم نے کئی مطلب بیان کیا، ان میں سے ایک مفہوم یہ بھی بیان کیا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب آپ مدینہ ہجرت کر کے گئے تھے، کوئی بھی شخص اسلام قبول کرتا تو اس کے لیے ضروری تھا کہ وہ آدمی ہجرت کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائے، اور جو وہاں پہنچ جاتا وہ اپنے ایمان کی حفاظت کر لیتا، اپنے جان و مال کی حفاظت کر لیتا، اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کر لیتا، اپنی دنیا کی بھلائی کا فیصلہ کر رہا ہوتا، اپنی آخرت سنوار لیتا۔ اہل علم نے لکھا، فتنوں کے زمانے میں اگر کوئی بندہ عبادتوں سے لگ جائے تو پھر یہ عبادتیں بندے کے ویسے ہی حفاظت کرتی ہیں جیسے اللہ کے نبی کے زمانے میں ہجرت سے ایک انسان کو فائدے ملا کرتے تھے۔ حاضرین گرامی، جب یہ حقیقت قرآن و سنت کی بیان کردہ ہمارے اور آپ کے سامنے ہے، تو پھر آج میں آپ حضرات کے سامنے اسی سے جڑا ہوا ایک اہم مسئلہ رکھنا چاہتا ہوں، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ ہم جو عبادتیں کرتے ہیں، یہ عبادتیں طرح طرح کے خلل سے دوچار ہیں۔ ہماری اور آپ کی عبادتوں میں الگ الگ قسم کی کمزوریاں، طرح طرح کی غلطیاں ہیں، چاہے وہ نماز کا مسئلہ ہو، قرآن کی تلاوت کا مسئلہ ہو، ہمارا اور آپ کا روزہ ہو، ذکر و اذکار کا معاملہ ہو، یا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق کے مطابق اللہ پہ توکل کا معاملہ ہو، اللہ کے خوف کا معاملہ ہو، اللہ تعالیٰ سے امید رکھنے کا معاملہ ہو۔ عبادتوں کی جتنی شکلیں ہیں سب کا اگر ہم اور آپ جائزہ لیں تو بڑی غلطیاں ہمارے اور آپ کے پاس ہیں، اور اسی کا نتیجہ یہ ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے تھوڑی بہت بھی عبادت ہے، اس عبادت کو جس قدر زیادہ مفید ہونا چاہیے، جس قدر زیادہ مؤثر ہونا چاہیے، جس قدر زیادہ اس کے اثرات
मेरी और आपकी जिंदगी में नजर आने चाहिए वो असरात कब नजर आते हैं। आप जानते हैं किसी भी अमल के अल्लाह ताला के पास काबिल कबूल होने के लिए उसमें इखलास होना चाहिए, उसे सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक होना चाहिए। नेक नियति से आप कर रहे हैं, पूरे इखलास से कर रहे हैं, लेकिन इबादत मतलूबा तरीके पे नहीं हो रही है तो इसका मतलब यह हुआ कि आपकी इबादत अधूरी है या फिर मरदूद है, या हमारा और आपका तरीका बिल्कुल सुन्नत के आयन मुताबिक है लेकिन उसके अंदर नीयत में इखलास नहीं है, तो फिर हमारी और आपकी इबादतें या तो फिर मुतासिर होंगी, कमतर दर्जे की शुमार होगी, या फिर वो इबादतें रद्द कर दी जाएंगी। आज मैं चाहता हूं कि आप हजरात के सामने कुछ वो बुनियादी बातें आपके सामने रखूं कि जिन बातों की तरफ हमें तवज्जो देने की जरूरत है ताकि हम और आप अपनी इबादतों को खलल से, कमी से, नक्स से पाक कर सकें, जो इबादतें हम कर रहे हैं उनको बेहतर से बेहतर कर सकें, जो इबादतें हम और आप अंजाम दे रहे हैं उनको सुधार सकें, संवार सकें, उनमें बेहतरी ला सकें। अल्लाह की तौफीक से जब ये बेहतर होंगी, ये बेहतर होने के साथ मजीद इबादतों के लिए दरवाजा बनेगी, मजीद नेकियों की तरफ ले जाने का सबब बनती जाएगी। हाजिने गिरामी, जो खलल हमारी और आपकी इबादतों में नजर आता है उनमें से सबसे पहला खलल ये है कि जो इबादत हम करते हैं उस इबादत का तरीका और उससे मुताल्लिक मसाइल सीखने की फिक्र हमारी जिंदगी में नहीं है। ये बहुत बड़ा मसला है जिसे हम और आपको समझना चाहिए। आप ये बात बताइए, हम सब नमाज पढ़ते हैं लेकिन हम में से कितने हैं जिन्होंने लोगों की देखा देखी नमाज शुरू की है और नमाज का तरीका लोगों को देखकर ही हम अब आज तक करते आ रहे हैं। हमें सही क्या है, गलत क्या है, उसमें बारीकी क्या है, नजाकत क्या है, किस वक्त कौन सी दुआ पढ़नी चाहिए, किस वक्त कौन सी दुआ का एहतमाम होना चाहिए, क्या हमने कभी इसे सीखने की कोशिश की? देखकर पढ़ लेना एक अलग मामला है लेकिन उस बात को सीखना कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज कैसे पढ़ाई है इसकी फिक्र में जिंदगी गुजारना, ये मेरी और आपकी जिम्मेदारी बनती। इसलिए कि इस्लाम हम और आपको सिखाता है अल इल्म क़ब्ल अल क़ौल वल अमल, कोई भी बात दीन के सिलसिले में कहने से पहले और दीन के किसी भी मसले पर अमल करने से पहले उसे सीखना पड़ता है, उसे सीखना चाहिए। आज आप बताइए कि हमारे समाज के जितने नमाजी हैं क्या इन्होंने बाकायदा नमाज का तरीका सीखा है? और सिर्फ नमाज ही को क्यों, आप उससे आगे बढ़कर क्या वजू का तरीका वाकई मानों में हमने सीखा है? अगर नमाज में गलती हो जाए, वजू में गलती हो जाए तो हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या कभी हम और आप इसको सीखने की कोशिश करते, इसको सीखने की फिक्र करते? आपको पता है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में बैठे हुए, एक सहाबी आए, नमाज पढ़ी, कोई नमाज पढ़ना था उनको नमाज पढ़ी, पढ़कर आए, आकर अल्लाह के नबी को सलाम किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इरजिअ फसल्ली फइन्नका लम तुसल्ली, जाओ जाकर और एक बार नमाज पढ़ो इसलिए कि तुमने नमाज नहीं पढ़ी। सहाबी गए, दोबारा नमाज पढ़ी, पढ़कर वापस लौटे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर कहा इरजिअ फसल्ली फइन्नका लम तुसल्ली, वापस लौट जाओ, जाओ जाकर नुमारा दोबारा नमाज पढ़ो, एक बार और नमाज पढ़ो इसलिए कि तुमने नमाज पढ़ी ही नहीं है। सहाबी ने ऐसे तीन मरतबा किया, तीसरी बार भी अल्लाह के नबी ने यही फरमाया तो सहाबी ने कहा अल्लाह के नबी जिसने आपको हक के साथ भेजा है उसकी कसम, उसकी कसम जिसने आपको हक के साथ भेजा है इससे अच्छी नमाज पढ़ना मुझे नहीं आता है, मैं इतना ही अच्छा पढ़ सकता हूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, उनको बुलाया, बुलाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज की इब्तिदा से इंतहा तक के बुनियादी जो अरकान हैं वो सिखाए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि तुम्हें नमाज की इब्तिदा कैसे करनी चाहिए, क़ियाम कैसे करना चाहिए, रुकू कैसे करना चाहिए, सजदा कैसे करना चाहिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखलाया। इस हदीस से जो सबक सबसे पहला हम और आपको मिलता है वो ये कि कितने ऐसे नमाजी होंगे जो नमाज तो पढ़ते होंगे लेकिन उनकी नमाज पर शरीयत में हुक्म यही लगेगा फ़इन्नका लम तुसल्ली, तुमने नमाज पढ़ी ही नहीं। वजह क्या है,
वो गलतियां जो वह नमाज में कर रहा है, वो गलतियां जो उस इंसान से नमाज में सरजद हो रही हैं। हाजी ने गिरामी, हमारी और आपकी सिर्फ नमाज ही की बात नहीं, नमाज से आगे बढ़कर कुरान की तिलावत है, उसके अलावा रोजा है। मैंने जैसे बताया इबादतों की जितनी शक्लें हैं, सारी इबादतों को इकट्ठा करके हम इस बुनियादी मसले को समझें कि हमें सीखना चाहिए, हमें सीखना चाहिए, थोड़ा थोड़ा करके हम सीखना शुरू करें। इसलिए कि जो गलतियां हमसे होती हैं, वो गलतियां या तो हमारी इबादतों को पूरी तरीके से बातिल कर देने वाली, बर्बाद कर देने वाली, या उनको जाय कर देने वाली गलतियां होती हैं, या फिर कम अज कम उन इबादतों के दर्जे को, उनकी हैसियत को, उनके अजर व सवाब को घटाने वाली होती हैं। आज आप देखें कितने ऐसे लोग हैं जो नमाज में खड़े रहते हैं, मुसलसल हरकत करते रहते हैं, मुसलसल हरकत करते रहते हैं, हरकत पे हरकत, हाथ कहीं चल रहा है, कभी इधर गर्दन घुमाते हैं, कभी उधर गर्दन घुमाते हैं, कभी एक पैर पे वजन डाल रहे हैं, कभी दूसरे पैर पे वजन डाल रहे हैं। नमाज की वो जो कैफियत होनी चाहिए वो नहीं दिखाई देती। उससे बढ़कर उनको इसका पता नहीं है कि जितनी हरकत करते जा रहे, खुशू व खुजू उतना ही कम होता जा रहा है, और खुशू व खुजू जितना कम होता जाएगा नमाज का दर्जा उसी कदर घटता जाएगा, और बसा औकात ऐसी भी हरकतें हो जाती, नमाज ही बातिल हो जा सकती है। लेकिन क्या हमें यह मालूम है कि हमारी कौन सी हरकतें जायज हैं नमाज में, कौन सी जायज नहीं है, किन की वजह से नमाज बातिल होती, क्या हमने कभी सीखने की कोशिश की? नहीं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी मसले को सिखलाते हुए आपने बयान फरमाया। सुनने अभी दाऊद की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बयान फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या कि बंदा नमाज से फारिग होकर लौटता है इस हाल में कि उसे उसकी नमाज का सिर्फ दसवां हिस्सा मिलता है, नौवां हिस्सा मिलता है, आठवां हिस्सा मिलता है, सातवां हिस्सा मिलता है, छठा हिस्सा मिलता है, पांचवां हिस्सा मिलता है, चौथा हिस्सा मिलता है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका हिस्सा बता देगा कि फिर या तो एक तिहाई नमाज का सवाब है या आधी नमाज का ही सवाब लेकर बंदा लौटता है। ये कैसे होता है? ये वही खलल है जो हमारी नमाजों के अंदर होता है। हमारे खलल की वजह से नमाजों के दर्जे घटते बढ़ते जाते हैं। इसी तरह कुरान की तिलावत एक इबादत है। जाहिर बात है कुरान नाजिरा पढ़ना आप में से सबको नहीं आता होगा, लेकिन जितना आप पढ़ सकते हैं, खास तौर पर जो सूरतें आपको याद है, जो आप नमाज में पढ़ते हैं, क्या आपकी सूरह फातिहा सही है? क्या आपकी सूरह फातिहा गलतियों से पाक है जो हर रकात में आप पढ़ते हैं और पढ़ना है आपको हर रकात में? आप जो सूरतें कुरान की पढ़ते हैं, क्या वो सूरतें आपकी दुरुस्त हैं? अगर नहीं है, हमारी उम्र 40 साल, 25 साल, 60 साल, इस उम्र को हम पहुंच गए, हमारी सूरह फातिहा हम दुरुस्त ना कर सके, तो फिर हम इबादत पर हमारी तवज्जो कितनी है, हमारी तवज्जो इबादतों के पर कैसी है, इसका अंदाजा हम और आप लगाएं। आप यकीन करें, इबादत कोई भी हो, उस इबादत का एक तरीका होता है, उस इबादत का एक अंदाज होता है, उसे सीखना चाहिए। और यह भी मालूम होना चाहिए कि गलतियां ऐसी ऐसी होती हैं कि बसा औकात कुछ गलतियों को हम गलती नहीं समझते या मामूली समझते हैं, वो नमाज को, इबादत को बातिल और बेकार कर देती हैं, या फिर उनके दर्जे को कम अज कम घटा देती हैं। मैं आपको बताऊं, नमाज में हमारी और आपकी गलतियां बहुत सारी, मैंने उनमें से कुछ की तरफ इशारा किया, एक और पहलू भी आपको बताना चाहता हूं। एक तो नमाज के अहकाम और मसाइल हैं, ये भी सीखने ही चाहिए, तहारत के मसाइल हैं, ये सीखने चाहिए, लेकिन उनके साथ साथ एक मसला ये भी मैं आपको बताऊं कि कुछ चीजें ऐसी भी हैं कि उनका सीखना बेहतर है, उनकी वजह से हमारी इबादतों में निखार आ सकता है, उनकी वजह से हमारी इबादतों में कैफियत, हमारी तवज्जो, हमारी और आपकी यकसुई ज्यादा हो सकती है। वो कैसे? जैसे मिसाल के तौर पर सूरह फातिहा। सूरह फातिहा का माना अगर आपको मालूम होगा और आप सूरह फातिहा पढ़ते हुए उसके माने और मतलब पर गौर व फिक्र करेंगे, तो फिर आपके गौर व फिक्र करने की वजह से आपकी इबादत का दर्जा खुद ब खुद बुलंद होता चला जाएगा। इसलिए कि जब आप जबान से वो कलीमा अदा कर रहे हैं, तो फिर उसके माने पर भी आप गौर कर रहे हैं, तो आपकी तवज्जो नमाज में होती। आज कितने हमारे अपने भाई हैं, कितनी ऐसी खवातीन हैं जो ये शिकायत करती हैं कि हम नमाज पढ़ते हैं लेकिन तवज्जो नहीं रहते। शैतान बहुत ज्यादा वरगलाता है। शैतान इसलिए वरगलाता है कि हमारी तवज्जो पूरी तरह नमाज में नहीं है,
हम अगर उसका माना मतलब सोच लें, सूरह फातिहा या जितनी सूरतें आपको याद हैं, 8-10 सूरतें तो कम से कम एक मुसलमान को, छोटे मोटे मुसलमान को याद होती, या कम से कम दर्जे का मुसलमान 2-3 सूरतें तो याद रखता है। उनका भी माना अगर वो मालूम कर लेता है, फर्ज नहीं, जरूरी नहीं, उसके बगैर आपकी नमाज सही है, लेकिन अगर उसका माना आप मालूम कर लेते हैं और माने को समझ कर आप नमाज में तिलावत कर रहे होते हैं, तो आपकी नमाज में कैफियत क्या होगी आप अंदाजा लगाएं। हाजीन गिरामी, ये पहला मसला है जिसकी तरफ हम और आपको तवज्जो देनी चाहिए, और वो मसला ये है कि हम और आप इबादत तो करते हैं लेकिन इबादतों का तरीका हमने सीखा नहीं है। आज आप देखें, पाकी हासिल करना एक इबादत है, पाकी हासिल करना एक इबादत है। क्या हम और आपको, हमारे नौजवान लड़कों को, हमारी लड़कियों को, घर की बच्चियों को, ख्वातीन को पाकी हासिल करने के मसाइल मालूम है कि किस नापाकी से कौन सी पाकी लाजिम आती हो और उसका तरीका क्या है? आज आप पूछ लें, गुस्ल का मसनून तरीका, अल्लाह के नबी का सिखलाया हुआ तरीका क्या है? बहुत सारे लोगों को नहीं पता, हालांकि ये हमारे और आपके रोजमर्रा की जरूरियात में से हैं। हाजीन गिरामी, बात जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, एक सिर्फ मैंने इशारा किया, मजीद तफसील में गए बगैर, सबसे पहला खलल जो हमारी और आपकी इबादतों में है वो यही है कि जो इबादत हम अंजाम दे रहे हैं उस इबादत का शरई तरीका, मसनून तरीका, हर किस्म की गलतियों से पाक तरीका हम और आपको सीखने की जरूरत है। सवाल यह है कि आदमी सीखेगा कैसे, ये सीखेगा कैसे? बहुत आसान है, बहुत आसान है। आप जो नमाज पढ़ रहे हैं अल्लाह के फजल करम से, आते जाते हुए रोजाना नमाज के एक एक रुकन से मुतालिक मस्जिद के इमाम से या किसी भी आलिम से सीखना शुरू करें। आप ये मालूम करें कि मिसाल के तौर पर मैं पाकी हासिल करता हूं, मेरा तरीका यह है, क्या यह सही है कि गलत है? आप उसका तरीका सीखना शुरू करें, तहारत से शुरू करें, आप अपने वजू तक आए, वजू से आप नमाज तक आए, और नमाज से आगे बढ़कर कुरान की जो सूरतें आप पढ़ते हैं नमाज में उनको सुनने सुनाने का एहतमाम करें, और जो दुआएं आप पढ़ते हैं नमाज के अंदर उन दुआओं के को पढ़कर सुनाएं, उनमें जो गलतियां हैं उनकी इसलाह करवाएं। ऐसे अगर रोजाना आप एक मसला सीखते जाएंगे, महीने भर में आपकी पूरी नमाज सुधर जाएगी। आप कुरान मजीद की तिलावत की तरफ तवज्जो दें, आप सुबह शाम के अजगार की तरफ तवज्जो दें, आप जो भी इबादत अब कर रहे हैं उस इबादत को एक मरतबा वेरीफाई करवा लें, रीचेक करवा लें, एक मरतबा उसका मुराजा करवा लें, एक मरतबा उसकी असरे नौ तस्हीह करवा लें कि हमारी इबादतों का खलल हमारी और आपकी इबादतों को बहुत नुकसान पहुंचा रहा है, बहुत ज्यादा हम और आप उससे मुतासिर हो रहे हैं। यह पहली गलती है जो नमाज के सिलसिले में हम और आप से सरजद हो रही है। दूसरी गलती जो मुझे आप हजरात के सामने आज के इस खिताब में बयान करनी है वो ये कि अवामुन्नास के अंदर एक बात देखी जाती है कि हमारे अपने लोगों में से बहुत सारे लोग सुन्नतों का एहतमाम फराइज से ज्यादा करते हैं, फर्ज से ज्यादा सुन्नतों को अहमियत देते हैं, फर्ज से ज्यादा सुन्नतों का एहतमाम और उसकी हिफाजत की फिक्र करते हैं। वो कैसे? कोशिश करते हैं कि उनकी जो सुन्नतें हैं तहज्जुद से लेकर चाश्त की नमाज, इशराक की नमाज, चाश्त की नमाज, या फिर नमाजों के बाद के जो अजकार हैं उनका सबका एहतमाम करते हैं, लेकिन अक्सर मर्दों की बात करें तो नमाज बा जमात की फिक्र उनकी जिंदगी में नहीं होती, या ख्वातीन की बात करें अव्वले वक्त में नमाज अदा करने की फिक्र उनके अंदर नहीं होती है। ये क्या मसला है? मसला ये है कि देखिए अवामुन्नास का मिजाज एक होता है कि उनको फजीलत में जितना बड़ा नंबर आप बताएंगे उतना ही ज्यादा उसको पसंद करेंगे, उतना ही ज्यादा उसका एहतमाम करेंगे। इस्लामी शरीयत का मामला यह है कि आप अगर हदीसों के अंदर नमाजों को ले लें या रोजों को ले लें या किसी भी इबादत को ले लें, नवाफिल के सिलसिले में बड़ी फजीलतें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई। उसका मकसद क्या है? उसका मकसद यह है कि नफिल चूंकि या सुन्नत, अरबी जबान में नफिल फर्ज के अलावा हर नमाज को कहा जाता है, तो सुन्नत के दर्जे में जो हो या और नवाफिल हो इनकी फजीलत बहुत ज्यादा इसलिए आती है कि अगर कोई ये आदमी नहीं पढ़ता है तो गुनहगार नहीं होता है, पढ़ता है तो बहुत ज्यादा सवाब की बात है। तो बहुत सारे लोग ये सोचकर उसे छोड़ देंगे कि इसको छोड़ने पे गुनाह नहीं, इसलिए छोड़ दें तो कोई हरज नहीं, इसलिए इनकी फजीलत ज्यादा इस्लामी शरीयत ने बयान की है। वरना
इस्लामी शरीयत की नजर में फर्ज नमाज का, फर्ज इबादत का, फर्ज रोजे का मुकाम नफिल नमाज और नफिल रोजों से बहुत ज्यादा ऊंचा है। एक फर्ज नमाज आपके दिन की सारी नवाफिल से ज्यादा अहमियत है अल्लाह ताला के पास उनकी। फराइज का एहतमाम इस्लामी शरीयत की नजर में ज्यादा अहम है, उसकी तरफ ज्यादा तवज्जो देनी चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस कुदसी में बयान फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि वमा तकर्रब इलैया अब्दी बिशै अहब इलैया मिम्मा अफ्तरज़्तुहु अलैह। बंदा कोई भी नेकी करके अगर मुझसे करीब होता है तो मैं उससे मोहब्बत करता हूं, लेकिन फर्ज अदा करके जब करीब होता है मुझसे तो मैं जितनी मोहब्बत फर्ज अदा करने वाले बंदे से करता हूं कोई और नेक अमल करने वाले को उतनी मोहब्बत में नहीं करता। यानी आप समझिए किसी भी नमाज की नफिल नमाज की एक फजीलत आपके दिलो दिमाग में बैठ गई, आप उसकी वजह से उसकी हिफाजत करते हैं, बहुत अच्छा करते हैं, गलत नहीं, बहुत अच्छा करते हैं कि फजीलत की वजह से आप हर छोटी बड़ी सुन्नत की हिफाजत करते हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन आप ये जान लें उससे ज्यादा अहम यह है कि आप अपने फराइज की हिफाजत कीजिए, आप अपनी फर्ज इबादतों की तरफ तवज्जो दीजिए। बहुत सारे अहबाब मिसाल के तौर पर कुरान मजीद की तिलावत करते हैं, पूरे कुरान मजीद को इब्तिदा से इंतहा तक खत्म करने के चक्कर में बड़ी तेजी से पढ़ते जाते हैं या कोशिश में लगे रहते हैं, गलत नहीं, अच्छी बात है कि आप कुरान मजीद बार बार खत्म करें, लेकिन जितनी तवज्जो आप कुरान की तिलावत पर दे रहे हैं उससे ज्यादा तवज्जो आपकी इस पर भी होनी चाहिए कि जो तिलावत आपकी हो रही है सही हो रही है कि नहीं, इसकी भी फिक्र आपके अंदर होनी चाहिए। आपको सीखना चाहिए कि कुरान मजीद पढ़ने का सही तरीका क्या होता है। सुभान अल्लाह, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद में जमाने में देखें, हमारे और आपके जमाने, हमारे और आपके हालात में और नबी अलैहिस्सलाम के जमाने के हालात में बड़ा फर्क है। आप देखें अल्लाह के नबी के जमाने में हर सहाबी सीखने वाला, हर सहाबिया सीखने वाली, जितना अल्लाह ने इस्तेआत दी है उतना सीखने वाले, और हमारे और आपके जमाने में हम सब सिर्फ सुनने वाले हैं, सीखने वाले हमें बराए नाम नजर आते हैं। हमने ये मान लिया है कि सीखना या तो स्कूल में होगा या मदरसे में होगा, मस्जिदों में अहले इल्म के साथ बैठकर सीखने का तस्वूर हमारे जमाने में खत्म होता जा रहा है और बहुत कम लोग हैं जो बाकायदा बैठकर सीखने की फिक्र करते हैं। हाजिने गिरामी, मैं जो बात आपको याद दिलाना चाहता हूं वो ये कि जब आप सीखेंगे तब ये मसला भी आपको मालूम होगा कि हमारी जिंदगी के जो फराइज हैं, जो वाजिबात हैं, उनका मुकाम हमारी जिंदगी में सबसे ज्यादा अहम है और उनकी हिफाजत की फिक्र होनी चाहिए। हत्ता कि बाज़ अहले इल्म एक बड़ी अहम बात लिखी है कि अल्लाह तबारक व तआला ने फर्ज इबादतों के साथ जो सुन्नतें जोड़ कर रखी, फर्ज नमाजों के साथ जो नवाफिल अल्लाह ने जोड़ के रखे, जैसे फर्ज नमाज से पहले और बाद में सुन्नतों का आपके पास तज़किरा है, रोजों में फर्ज रोजों के साथ नफिल रोजे या मसनून रोजों का तज़किरा है, कुरान मजीद का जो वाजिबी हिस्सा याद होना चाहिए उसके साथ मजीद पढ़ने की जो तरगीब है, अहले इल्म ने लिखा है कि इसके पीछे जो मकासिद, जो हिकमतें, जो मसलहतें हैं उनमें से एक अहम मकसद और एक अहम मसलहत यह भी है कि हमारी और आपकी सुन्नतें हमारे और आपके फराइज की हिफाजत करने वाली हो जाए, हमारी सुन्नतों के जरिए हमारे फराइज की हिफाजत हो, इसलिए कि फर्ज का मुकाम सबसे ज्यादा ऊंचा है। आप देखें जो आदमी नमाज से पहले की सुन्नत का पाबंद होगा उस आदमी की तकबीर तहरीमा नहीं छूटेगी, इमाम के साथ अजव्वल ताखिर वो नमाज में रहेगा। इतना ही नहीं, नमाज से पहले की सुन्नत की पाबंदी करने वाले इंसान की नमाज में, फर्ज नमाज में तवज्जो भी ज्यादा लगेगी। वो आदमी जो अचानक सीधे बाजमात नमाज में शरीक होता है उसका जहन अभी जो है मुंतशिर होता है, वो अभी दुनिया की चीजों से आजाद नहीं होता, नमाज में दाखिल होता है तो दुनिया उसे नमाज में गाफिल रखती है, लेकिन वही सुन्नतें पहले पढ़कर फिर अगर फर्ज में खड़ा होता है तो फिर उसकी नमाज की हिफाजत होने लगती है। हाजीने गिरामी, ये दूसरी बड़ी गलती है जो हमारे समाज में देखी जाती है। कितने ऐसे भाई हैं, कितने ऐसे लोग हैं जो फजाइल की कसरत सुनकर, सुन्नतों की नवाफिल के जो फजाइल हैं उनकी कसरत सुनकर आदमी ये समझने लगता है भाई फर्ज सिर्फ फर्ज है, फर्ज एक जिम्मेदारी अदा करना चाहिए, सवाब कमाना हो तो नवाफिल का एहतमाम कर। नहीं, ऐसा नहीं, फर्ज जिम्मेदारी भी है, फर्ज सबसे बड़ी इबादत है, फराइज वो सबसे अहम इबादतें हैं,
फराइज सबसे ज्यादा अल्लाह का महबूब बनाने वाली इबादत है, और फराइज के साथ आदमी को कोशिश करनी चाहिए कि मैं सुनन का, नवाफिल का भी एहतमाम करूंगा ताकि मेरी ज्यादा से ज्यादा इबादतें हो सकें, मैं ज्यादा से ज्यादा अल्लाह तबारक व तआला से करीब हो सकूं। यह फिक्र एक बंदे को इसकी ज्यादा करनी चाहिए। हाजिन गिरामी, ये दूसरी बड़ी गलती है जो हमारे समाज के अंदर देखने में आती है, नफिल दर्जे की इबादतों पर बड़ी तवज्जो, बड़ा एहतमाम, और लेकिन फराइज के सिलसिले में बड़ी गफलत। और इसका मुजाहरा माह रमजान में आप देखें कितना होता है। रमजान के महीने में कितने भाई हैं, नमाज ईशा बा जमात उनको मिलती नहीं है, लेकिन तरावीह, नमाज तरावीह के लिए वो बड़े एहतमाम से आते हैं नमाज तरावीह का एहतमाम करने, जबकि उनका बाजमात ईशा नमाज ईशा पढ़ लेना उनकी तरावी से ज्यादा अफजल है। लेकिन ये गलती क्यों होती है? वजह यही है कि हमने ये समझा है कि रमजान में जो तरावी होती है बहुत अहम है, यकीनन अहम है, लेकिन नमाज ईशा उससे कहीं ज्यादा अहम है। ये मसला हम और आपको याद रखना चाहिए। हाजरीन गिरामी, हमारी और आपकी इबादतों में होने वाले खलल, कमजोरियां, ऐब, गलतियां बहुत सारी हैं। आज के इस खुतबे में मैंने बुनियादी तौर पे सिर्फ तीन बातें आपके सामने रखी। पहली बात यह रखी है कि हम और आपको अपनी इबादतों के असरात दुनिया में देखने हैं और आखिरत में उसका बेहतर अजर पाना है, तो हमें नमाजों की या हमारी दीगर इबादतों की हिफाजत की फिक्र करनी चाहिए, हमें उनकी हिफाजत की फिक्र करनी चाहिए, उनके अंदर जो खलल है, कमियां हैं, कोताहियां हैं, उनसे हम और आपको पाक करना चाहिए। और फिर गलतियों में से दो बुनियादी गलतियां मैंने आपके सामने रखी। पहली गलती जो हमारे आपके अंदर, समाज के अंदर आम है, कि जो इबादत हम करते हैं उनका तरीका और उसके मसाइल हमने एक दूसरे को देखकर सीख लिया है। नमाज हो जा रही है लेकिन हमें पता नहीं है कि उसमें कहां कहां क्या गलतियां हो रही हैं, हमें सीखने की जरूरत है। अगर हम सीखेंगे तो क्या होगा, जो देखकर सीखे हैं वो बाकायदा इल्म की शक्ल में अहले इल्म से सीखेंगे, गलतियों से पाक होंगे, न सिर्फ गलतियों से पाक होंगे, उन इबादतों की कैफियत भी बढ़ेगी, दर्जा भी बुलंद होगा और हमारी तवज्जो भी इबादतों के अंदर ज्यादा होगी। पहली बात, पहली गलती, इबादतों के ताल्लुक से सीखने का मिजाज नहीं है, हमारी सीखी हुई इबादतें कम हैं, देखी दिखाई इबादतें हमारी ज्यादा हैं। यह पहला खलल है जिसकी इसलाह की जरूरत है। और दूसरी बात जो मैंने आज आपके सामने रखी वो ये कि हम में से बहुत सारे लोग सुनन और नवाफिल के फजाइल देखकर ये समझ बैठते हैं कि असल सवाब तो इनके अंदर है, जबकि हकीकत यह है कि इनके सवाब से बढ़कर सवाब अल्लाह ने फराइज के अंदर रखा है। इसलिए फराइज का पूरा एहतमाम, उनकी पूरी हिफाजत करते हुए हमें सुन्नतों की भी हिफाजत करनी चाहिए, सुन्नतों का भी एहतमाम करना चाहिए। आज की इस खिताब में इन दो ही मसाइल पर मैं अपने आप को रोक लेता हूं। अल्लाह ने चाहा तो अगले फिर इंशाअल्लाह मजीद कुछ मसाइल आपके सामने बयान करूंगा। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को, जो सुनने वाली खवातीन हैं सबको, अल्लाह तबारक व तआला अपनी इबादतों को हर किस्म के खलल से पाक करने की तौफीक अता फरमाएं, हमें अपनी इबादतों की इसलाह नसीब फरमाएं, अल्लाह तबारक व तआला हमारी इबादतों के बेहतर असरात हमारी जिंदगी में जाहिर फरमाएं और हमारी और आपकी इबादतों का फायदा आखिरत में हमें सबसे बेहतर तरीके पर अल्लाह ताला अता फरमाए। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।